नमस्ते दोस्तों, ये हमारा कमर्शियल कार वॉशर जिसमें 3 HP की सिंगल फेस कॉपर वाइंडिंग मोटर लगी हुई है और 60 नंबर का 3 पिस्टन का STP लगा हुआ है। अपन बिना समय गवाए इसका प्रेशर चेक करते हैं और देखते हैं क्या रिजल्ट निकल के आता है। ये अपन ने मशीन को चालू करा, सालों पुरानी काई को भी निकाल रहा है पल भर में। अगर आप ये मशीन लेना चाहते हैं और इसकी अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे दिए नंबरों पर संपर्क करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।